अस्सलाम वालेकुम भाई लोग, क्या हाल चाल है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे। तो आज टेस्ट करते हैं माइक का, किस तरह माइक काम करता है। तो आपके भाई का जहाज़ रेडी है, मैंने इस पर जहाज़ का नाम रखा हुआ है। चलो चलते हैं, चेक करते हैं कि इसका साउंड कैसे आ रहा है। इसमें विंड डिटेक्शन हो रही है नहीं हो रही। तो बाइक का कितना साउंड आता है ये ज़रा सारा चेक करें हम लोग। अभी चेक करते हैं हम इसका विंड टेस्ट। इसका काफ़ी ज़्यादा शोर आ रहा है बात। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को मेरा व्लॉग पसंद आएगा। मेरा फर्स्ट व्लॉग है, काफ़ी वक्त के बाद मेरा सेटअप मुकम्मल हुआ है। अब नॉर्मल चल रहे हैं हम। सर्दी भी बहुत ज़्यादा है यार, काफ़ी ज़बरदस्त मौसम है। सर्दी है यार, क्वेटा में यकीन करें अभी तो बंदा बाहर निकल ही नहीं सकता है बगैर जैकेट के। मैं तो जैकेट ही पहन के नहीं आया, बस ये चादर पहन के आया हूँ। ओए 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 ओए, क्या सर्दी है भाई लोग। इस सर्दी में ये कैमरा टेस्ट करना, माइक का टेस्ट करना बहुत मुश्किल है। किस तरह लग रहा हूँ मैं, चेक तो करें। हेलो अस्सलाम वालेकुम भाई लोग, कैसा सेटअप है भाई आपका। थोड़ा सा टेढ़ा नज़र आ रहा है। खैर उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आएगा। ओके यहाँ पे न्यू पंप को ले कंस्ट्रक्शन हो रही है। ये देखें क्या ही ज़बरदस्त सनलाइट है। थोड़ा सा मुझे स्क्रीन टेढ़ा नज़र आ रहा था। ये भी न्यू न्यू शॉप बन गई हैं, तो मार्केट बन गई हैं। 2 दुकान की बुकिंग जारी है, 2 दुकानों। अच्छा मतलब एक साथ 2 बुक करनी पड़ेगी। क्या ही ज़बरदस्त व्यू है भाई। मोटो व्लॉगिंग इतना इजी भी नहीं है। पैसों के लालची लोग जो है ना, वो इमरान खान को सपोर्ट नहीं करेंगे। जिनको कुछ पैसे मिलने पर ही अपना ज़मीर बेच देते हैं, उनको इमरान खान को सपोर्ट करने का कोई हक़ ही नहीं बनता। इमरान खान सिर्फ खुद मुख्तार लोगों का लीडर है और उसे हम प्यार करते हैं। ये है पाइए। मैं सोच रहा था इसका वनडे निकालेगा ये मेरा, लेकिन पूरा दिन नहीं निकाल पा रहा यार। ये तो मुझे कितने मिनट हो रहे हैं, 12 मिनट हो रहे हैं। 12 मिनट में इसने तकरीबन 40% बैटरी, ठीक है। वाह, हमने अपना काम कर लिया। अभी हमने बाइक स्टार्ट करनी है तो जाना है हमें। हमारा काम हो गया है। ओह भाई साहब 43%। ओके यार, मोटो व्लॉगिंग के लिए और कुछ नहीं चाहिए। मोटो व्लॉगिंग के लिए आपके पास कैमरा हो, बाइक हो और माइक हो अच्छा, जिसमें साउंड अच्छा होता हो, क्वालिटी उसकी अच्छी हो, साउंड रिडक्शन उसमें ज़्यादा हो,
मतलब उसमें साउंड ज़्यादा ना आता हो। ये बहुत ही गंदा ब्रिज बना है इन्होंने, जिसने भी बनाया है। इस इंजीनियर को सलाम है यार, इस तरह भी कोई ब्रिज बनाता है ऐसे गोल गोल। क्या ही प्यारा मंजर है भाई लोग। ये अभी धूप नहीं निकली, ये तो अभी भी यहाँ पे धुंध है थोड़ा थोड़ा। कोयटा बहुत प्यारा है यार। आई लव माय सिटी एंड माय प्रोविंस। वो जलसा आम, खान शहीद का जलसा आम हो रहा है। अच्छा यहाँ पे हैवी सीन है भाई। बॉयज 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 यहाँ पे पिक्चर्स हो रही हैं। ये हमारा डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी है। यहाँ पे हमारा बीए राइट में जो ना हमारा बीए मॉल था इम्तियाज़, जिसकी अपनी रिसेंटली इसकी ओपनिंग हुई है। ये हमारी टेक्सास 1 है। जुमे का दिन है, लोग निकले हुए हैं, कोई पिक्चर्स बना रहे हैं, कोई क्या कर रहे हैं, कोई क्या कर रहे हैं। ये नया मॉल बन रहा है, बहुत जल्दी बन जाएगा ये भी इंशाल्लाह। यार रोड तो हम पहुँच गए हैं। फिर ऐसे यार नवाकिली वाली साइड पे बहुत बंदे जा रहे हैं। अच्छा रश में नहीं होना चाहिए सही।